ठीक है आगे तो चली आएगी, आगे कोने में खड़ी करनी है, यहाँ खड़ी करनी है। वाह जी वाह, नहीं आएगी नहीं आएगी। आ जाएगी, जोर लगेगा। जोर तो मुड़ खैरी क्या लगना है, पहले देख ला। अब बिरादी बना आइडिया किधर गया, आइडिया चौथा इधर से। एक मिनट इधर ले आओ, बैठी रखी है। ओ इन तो चाड़ो पहले, ओ गट इन चाड़ो, उन तो झटका ना लगे, एक मिनट ना रखी। वही नहीं रखना भी, झटका लगेगा तो जैक थल्ले हो जाएगा। इधर आ, पहले इन चढ़ाना है। आ जाओ, मुस्कुराओ जरा। बहुत की भरे तेरे अंदर भी, चल कोई हाल ही, दो में हाथ ला। दबा के रख ओ मामा, दबा के रख। गंदम का टाइम हो गया, गर्मी का टाइम हो गया, वो गर्मी बढ़ गई उन्होंने। वो चाबी अंदर थी मैं, एक और ना रोला हो बाकी आके चिट्टा सूट पर गंदा ही करके आने। तो चिट्टा सूट क्यों पाया? जैसे वास्ते मैं नहीं करता। सामने सामने से पहले टाइप, सामने सामने। हेलो जी, इधर चल रख भाई, बिल्कुल खराब है। और ये साला की गड्डी को पनवैया लगा रहा है। ये पहली बार हमने देखा है कि साले की गाड़ी को बेनोई टायर बदल रहा है। चल यार कोई नहीं, साले की गड्डी खिदमत करनी पड़ेगी। जड़ा जड़ा सामान जिसे पे जल्दी रखो यार। चल रख, पहले जैक किसे पे, जैक करो अंदर, फिर टायर अंदर करो।